हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरा न्यू वीडियो में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ हेल्दी वेजिटेबल सूप। तो मैं यहाँ पे सूप बनाने के लिए कुछ सब्जी ले ली हूँ। सबसे पहले मैं थोड़ा सा अदरक ब्रेस करके ले ली हूँ, थोड़ा सा लहसुन ली हूँ, थोड़ा सा प्याज एकदम छोटा छोटा करके चॉप करके ली हूँ, थोड़ा सा गाजर, थोड़ा सा बीन्स, थोड़ा सा शिमला मिर्च और थोड़ा सा पत्ता गोभी। एकदम मैंने सारा चीज़ एकदम छोटा छोटा करके काट के रेडी कर ली हूँ। और मैं जो सब्ज़ी ली हूँ ना, उसका जो छिलका होता है वो मैं यहाँ पे फेंकी नहीं हूँ। आप भी एकदम मत फेंकिएगा, इसमें बहुत प्रोटीन, फाइबर, बहुत कुछ रहता है। तो मैं अभी इसमें थोड़ा सा 2 कप पानी डाल इसको मैं उबाल लूँगी एकदम 5 से 7 मिनट तक। और थोड़ा सा इसमें मैं नमक ऐड कर दूँगी। नमक ऐड करके इसको मैं एकदम उबाल लूँगी। जल्दी उबालने के लिए मैं थोड़ा सा ढक के रख दूँ 2 मिनट। तो हो गया है, पानी उबल रहा है। थोड़ा सा इसको हिला देती हूँ। इसको और 2-4 मिनट में पका लूँगी। इसमें उबाल आ चुका है। देखिए इसका पानी का कलर भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है। देखिए पानी पूरा उबल चुका है। छिलके का जो प्रोटीन था, फाइबर था, सब इस पानी में आ चुका है। अब मैं इसको छलनी से छान के पानी को छान के रख लूँगी। इसी पानी से हम कढ़ाई में 1 चम्मच घी डाल दूँगी। मैं यहाँ पे घी डाली हूँ, आप चाहे तो इसमें बटर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा अदरक डाल दूँगी, थोड़ा सा लहसुन डाल दूँगी और प्याज डाल दूँगी। इसको थोड़ा सा हल्का भून लूँगी। इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, एकदम 1 मिनट भी नहीं। इसको भून के फिर मैं सब्ज़ी ऐड कर दूँगी। अब इसमें मैं गाजर डाल दूँगी, कटा हुआ बीन्स डाल दूँगी और शिमला मिर्च डाल दूँगी। सब्ज़ी को थोड़ी सी देर मैं चला लूँगी। मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी नहीं डाले हैं। थोड़ी सी देर बाद बस इसको 2 मिनट पका के फिर मैं पत्ता गोभी डाल दूँगी। इसको बस 2 मिनट ही चलाना है। इस पोजीशन में मैं वो उबाला हुआ पानी इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसमें पत्ता गोभी डाल दूँगी। इसे मैं 2 मिनट के लिए ढक के पका लूँगी। जब तक सब्ज़ी पक रहा है तब तक मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लावर पानी में डाल के ये रेडी कर लूँगी। आधा कप पानी में 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर मैंने यहाँ पे ले ली हूँ। इसको एकदम अच्छे से घोट लूँगी। इसको हमें बाद में डालना है। मिश्रण चेक कर लेती हूँ। सब्ज़ी भी अच्छे से पक रहा है। इसको और थोड़ा सा पकाना है। अब मैं वो कॉर्नफ्लावर का जो पानी घोट के रखी थी उसको मैं इसमें डाल दूँगी। इससे थोड़ा सा गाढ़ापन आएगा सूप में। इसी टाइम में मैं 1 चम्मच काली मिर्च डालूँगी और 1 चम्मच नमक डालूँगी। देखिए कितना गाढ़ा कंसिस्टेंसी लग रहा है, एकदम रेस्टोरेंट जैसा। रेस्टोरेंट में मिलता है ना ऐसे गाढ़ा गाढ़ा, ठीक देखिए एकदम वैसा ही गाढ़ा गाढ़ा दिख रहा है। इसको और 2 मिनट ढक के मैं पका लूँगी। मेरा सूप रेडी है। अब मैं गैस को बंद कर दूँगी। इसके ऊपर गार्निश के लिए थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन मैं डाल दूँगी। देखिए दोस्तों कितना सुंदर लग रहा है, एकदम थिकनेस भी इसका बहुत सुंदर आया है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल का। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये खाने में भी बहुत हेल्दी रहता है इस सर्दियों के टाइम पे। ये सूप का रेसिपी अगर आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर सब्सक्राइब नहीं की है अभी तक तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।